काळातील सर्व खेळांना प्रोत्साहन आणि पाठिंबा देण्यासाठी कटिबद्ध असलेल्या अलार्ड विद्यापीठाने महाराष्ट्र प्रीमियर लीगच्या कोल्हापूर टस्कर संघाला महाराष्ट्रात खेळण्यासाठी प्रोत्साहन दिले आहे यासोबतच संघाचा कर्णधार राहुल त्रिपाठी सह त्यांनी विद्यापीठातील विद्यार्थ्यांना क्रीडा शिष्यवृत्ती पत्रांचे वाटप केले अशी माहिती अलार्ड विद्यापीठाचे संस्थापक अध्यक्ष आणि कुलधिपती डॉक्टर एल आर यादव यांनी पत्रकार परिषदेत दिली यावेळी डॉक्टर राम यादव कोल्हापूर टस्कर्सचा कर्णधार राहुल त्रिपाठी आणि अलाड विद्यापीठाच्या मार्केटिंग विभागाचे संचालक पी ए व्ही शेखर उपस्थित होते फुटबॉलमध्ये राज्यस्तरीय पदक मिळवलेल्या श्रुती माने हिला पन्नास टक्के शिष्यवृत्ती आणि स्विमिंगमध्ये राष्ट्रीय पदक विजेती कुसुम कुमावत हिला पंच्याहत्तर टक्के शिष्यवृत्ती प्रदान करण्यात आली त्याचबरोबर इतर विभागातील ललिता चौधरी हर्षवर्धन वाजे पृथ्वीराज चव्हाण शुभम जोशी लेफ्टनंट कर्नल अविनाश बी पडियार मिल्टन दास विशाल वेदक चैत्राली घुमरे सौम्या झा श्रावणी पुजारी या विद्यार्थ्यांना शिष्यवृत्ती प्रदान करण्यात आली यावेळी बोलताना डॉक्टर एल आर यादव म्हणाले हम अलगे हम अलारढे हे विधान प्रत्यक्षात आणण्यासाठी विद्यापीठाने ॲथलेटिक प्रतिभेला प्रोत्साहन देण्यासाठी आणि युवा खेळाडूंना उत्कृष्ट संधी उपलब्ध करून देण्याची आपली वचनबद्धता अधोरेखित केली आहे आमच्या क्रीडा शिष्यवृत्ती आणि महाराष्ट्र प्रीमियर लीग मध्ये कोल्हापूर टस्कर्सच्या प्रायोजकत्वाद्वारे युवा खेळाडूंना पाठिंबा देण्यासाठी आम्ही रोमांचित आहोत आमचे विद्यापीठ विद्यार्थ्यांच्या सर्वांगीण विकासावर विश्वास ठेवते आणि क्रीडा क्षेत्रात महत्वाची भूमिका बजावते येथील मैदान अत्याधुनिक क्रीडा सुविधांनी सुसज्ज आहे असेही यादव यांनी नमूद केले प्राथमिकता जिसमें हमने इंफ्रास्ट्रक्चर में आपको बताया था कि हमने दो एकड़ का इंटरनेशनल लेवल का ग्रास फुटबॉल ग्राउंड बनाया है करीब करीब पौने तीन करोड़ के खर्च से और अभी इस साल हमने इंटरनेशनल लेवल का बैडमिंटन कोर्ट बनाया चार कोर्ट का और उसी को आगे ले जाते हुए हम खेल को बहुत एजुकेशन के माध्यम से और इंफ्रा के माध्यम से एकेडमी के माध्यम से हम खेल को बहुत प्राथमिकता दे के जाएंगे क्योंकि जीवन में आप सब जब विद्यार्थी होंगे तो खेल भी खेल कूद में काफ़ी भाग लेते होंगे और उसका फ़ायदा यह है कि बहुत लोग जो बचपन से खेल कूद करते आए हैं वो बहुत स्वस्थ हैं उसका एक उदाहरण मैं भी हूँ मैं बासठ साल का हूँ फुटबॉलर था और आपको बताऊँ कि अभी तक मैं किसी हॉस्पिटल में एडमिट नहीं हुआ हूँ कोई बीमारी नहीं है मुझे तो इस चीज़ को मैं आगे लेके जाता हूँ और आज हम उनका अनाउंसमेंट करेंगे और इसके माध्यम से जो महाराष्ट्र क्रिकेट लीग है उसमें कोल्हापुर की जो टीम है आ, उसको हम लोगों ने सपोर्ट किया है उनके साथ अलायंस किया है और उस टीम को हम लोग अपने यूनिवर्सिटी के माध्यम से आ, आगे लेके जा रहे हैं जो हमने आपसे वादा किया था उस वादा को निभाते हुए आज हम आपके बीच आपके सामने हम ये बताना चाहते हैं कि अलाड यूनिवर्सिटी जो कमिटमेंट करती है उसको पूरा करती है हम लोग सिर्फ बातें नहीं बनाते बट जो बोलते हैं उस पर सौ टका खरा उतरने की कोशिश करते हैं स्पोर्ट्स एक ऐसा विषय है जिसको ज़्यादा लोग छूते नहीं हैं सब लोग सरकारों से चाहते हैं कि गवर्नमेंट इसके लिए काम करे तो गवर्नमेंट की अपनी सीमाएँ हैं वो अपने लेवल तक करते हैं लेकिन एजुकेशन में यूनिवर्सिटीज़ के लेवल पे कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो अपनी टीम बना के तो काम करती हैं लेकिन ऐसे ऐसे बच्चों को जो स्पोर्ट्स कोटा से हैं और पढ़ना चाहते हैं गरीब परिवार से हैं तो उनको मदद कोई नहीं करता है तो हमारी यूनिवर्सिटी हमारी मैनेजमेंट ने ये यूनिवर्सिटी लिया है कि हमारे जो छः आठ तरह की जो अलग अलग विषयों के ऊपर जो स्कॉलरशिप है वो हम दे रहे हैं आज इतफाक तो से ये बच्चे इस प्रोग्राम के लिए आए हम आपसे निवेदन करते हैं कि आप मीडिया से हैं आप मीडिया के लोगों को बताइए इस बारे में कि मीडिया के लिए भी अलार यूनिवर्सिटी इस तरह का स्कीम लेके आई है तो आपके बच्चे भी अप्लाई करें अगली बार जब हम मिलें तो हमको लगे कि हाँ आपके लोग भी आपके बच्चे भी इसका फ़ायदा उठा रहे हैं इस तरह से हमने सेना के लिए भी दिया है सेना में जो सैनिक बॉर्डर पे देश की सेवा में जिसकी जान चली जाती है उसके उसके आगे चल के उसका परिवार थोड़ा कठिनाई का सामना करना करता है तो ऐसे बच्चों को जो पढ़ना चाहते हैं उन बच्चों को भी हम लोग स्कॉलरशिप दे रहे हैं और जैसे आपने को बताया कि पूरी तरह से ये आ, हम छः लोग तय नहीं करते कि, कि किसको स्कॉलरशिप देना है ये पूरा एआई मॉडल है ऑल इंडिया इंट्रेन टेस्ट है लाड का और स्कॉलरशिप टेस्ट है और उसमें जो सबसे और जो उसका मार्क दिया जाता है वो भी आई के हिसाब से वो भी मतलब कंप्यूटर डिसाइड करता है उसमें ह्यूमन टच बिल्कुल नहीं है तो इसमें कोई पक्षपात नहीं होता अगर मैं चाहूँ कि किसी को दे दूँ तो मैं नहीं दे सकता तो हम लोगों ने अपनी ब्रांड को इस तरह से बनाने की कोशिश किया है कि यहाँ पर किसी भी तरह से किसी भी बच्चे को नुकसान ना या फायदा ह्यूमन ना करें सिस्टम के तहत हम जाएं और हमारा हमें उम्मीद है की इस इस मार्ग से चलते हुए क्योंकि सच्चाई के मार्ग से चलते हुए जो इंसान आगे जाता है वो हमेशा विजय प्राप्त करता है कोल्हापूर टस्कर्सचा कर्णधार राहुल त्रिपाठी म्हणाले अलार्ड युनिव्हर्सिटी पुणेशी जोडले जाणे हा आमच्यासाठी सन्मान आहे ही एक संस्था अशी आहे जी खरोखरच खेळ आणि तरुण प्रतिभा विकसित करण्यावर अधिक भर देते क्रीडा शिष्यवृत्ती आणि तळागाळातील खेळ हे कोल्हापूर टस्कर्ससाठी महत्त्वाचे प्रोत्साहन आहे आणि या उपक्रमाचा भाग होण्यासाठी मी खूप उत्साहित आहे है ही ले। तो मैं अल्लाहड यूनिवर्सिटी को थैंक यू बोलूंगा कि हमारे साथ जुड़ने के लिए और दूसरी बात यह है कि ऑब्वियसली स्पोर्ट्स स्टडीज में जब भी स्पोर्ट्स लोगों को uh, बढ़ावा दिया जाता है या उनको स्कॉलरशिप दी जाती है तो ये एक स्पोर्ट्समैन के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट uh, और uh, बहुत लाइक आई मीन टू से कि Uh, बहुत uh, uh, वो वर्ड नहीं आ रहा है कि इनक्रेजिंग रहता है कि लाइक फॉर एग्जांपल कि अगर हम स्पोर्ट्स खेलते हैं तो ऑब्वियसली इंडियन कल्चर में स्टडीज़ हमेशा स्पोर्ट्स से एक स्टेप आगे रहती है घर में जब भी पेरेंट्स uh, रहते हैं वो हमेशा ये बोलते हैं कि पढ़ाई करना ज़रूरी है तो खेलने को मिलेगा तो आई थिंक ये बहुत ही अच्छा स्पोर्ट है जिसकी वजह से स्पोर्ट्स को भी आ, अब इंडिया में बहुत uh, uh, मिल रहा है और अल्लाड यूनिवर्सिटी का ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है क्योंकि स्कॉलरशिप्स मिलेंगे तो लोग और स्पोर्ट्स पीपल जो इस एज में हैं जो जस्ट आ रहे हैं उनको बहुत अच्छा सपोर्ट मिलेगा जिसकी वजह से स्पोर्ट्स भी ज़्यादा आएगा तो ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है मोशी